जी, तो बहुत सारे दोस्त कस्टमर यही सोचते रह जाएंगे एसी परचेज करें, कूलर करें, लेकिन जो समझदार लोग हैं वो सीजन शुरू होने से पहले ही एसी परचेज कर रहे हैं, ऑर्डर बुक करवा रहे हैं, कोई कराची से, कोई पेशावर से। इस टाइम परचेजिंग करने का आपको सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आप सबसे साफ सुथरा पीस लेंगे और आपको जो रेट मिलेंगे वो निहायत ही कम मिलेंगे। ये आप देख सकते हैं, कोई कराची से, पेशावर से, कोयटा से, पूरे पाकिस्तान से हमें कॉल्स रिसीव हो रही हैं, लोग अपने एसी बुक करवा रहे हैं। आप भी अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टैक्ट करें और अपनी मर्जी का साफ सुथरा पीस डिस्काउंटेड रेट पे हासिल करें। 0306 984 7788। और अगर आप ब्रांच विजिट करना चाहते हैं, हमारा एड्रेस नोट कर लें, सिटी स्टार प्लाजा, मौलाना शौकत अली रोड, लाहौर।